आज हम हैं Volkswagen Tiguan के अंदर और इस गाड़ी में 6 स्पीकर आपको सिस्टम मिल जाता है, साउंड सिस्टम। तो एक बार यहाँ पे देखो हमारा माइक है, एक बार साउंड आउटपुट देख लेते हैं कि गाड़ी का साउंड आउटपुट कैसा आता है। और यहाँ पे एक गाना बजा लेते हैं। यहाँ से आप इसके आवाज को भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये अभी 15 पे है, हाफ पे है वो। पहन कनावैलियां ना यारी चेक कर रहदा असले ना लैस तू तैयारी चेक कर रहंदी थल्ले काली वैगन सवारी चेक कर मैं क्या मित्तरां दी बिल्लो सरदारी चेक कर मैं क्या मित्तरां दी बिल्लो सरदारी चेक कर मैं क्या मित्तरां दी बिल्लो चेक कर पंप हुंदे डौले चेक कर हाथ हुंदे। कैसी लग रही है आवाज बताना जरूर कमेंट सेक्शन में।